हेलो दोस्तों, ये देखो ये हमारा हैमर मशीन। चलो इसके भी व्हील निकले हुए हैं। चलो आज हम इनके टायर को लगा देते हैं। और ये देखिए हमारे पास ये क्या है, ये देखो ये बुलडोजर है। चलो इसके भी हम टायर जोड़ देंगे। चलो ये देखो इनके टायर हैं। ये देखो हमारा रोलर है। चलो इनके भी हम टायर लगा देंगे। चलो और क्या है, ये देखो ये है हमारा जेसीबी मशीन। चलो इसके भी हम टायर लगा देंगे। देखो आज हमें चार मशीन के टायर लगाने हैं, तो हमें जल्दी जल्दी काम करना होगा। ये देखिए, चलो सबसे पहले हम ये टायर को उठाते हैं, फिर इसके अंदर लगा देते हैं, फिर दूसरा वाला उठाते हैं, फिर इसको भी यहाँ पे लगा देते हैं। अब हम स्क्रू लेंगे और यहाँ पे रख देंगे, और दूसरा भी स्क्रू लेके स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम इसको टाइट कर लेंगे। चलो मैं जल्दी जल्दी इसको टाइट कर लेता हूँ। ये देखो मैं कैसे टाइट कर रहा हूँ। चलो वाओ, ये देखो हमारा पहला वाला टायर लग चुका है। अभी हम दूसरा वाला भी लगा रहे हैं। ये देखो हमारे दोनों टायर लग के तैयार हो चुके हैं। अभी हम दूसरे वाली साइड में भी टायर लगा देते हैं। चलो इधर भी हमें 2 टायर लगाने हैं। चलो इधर भी हम जल्दी जल्दी ये टायर लगा देते हैं। वाओ, ये देखो हमारा स्क्रू लग रहा है। चलो अभी इसको भी हम टाइट कर लेते हैं। चलो अभी हम ये दूसरा स्क्रू लाके इसको भी हम जल्दी जल्दी में टाइट कर लेते हैं। और हमारा ये हैमर मशीन लगभग बन के तैयार हो चुका है। इनके चारों टायर लग चुके हैं। चलो अभी हम इस बुलडोज़र मशीन के टायर लगा देते हैं। ये देखो हम इस बुलडोज़र मशीन के टायर कैसे लगा रहे हैं। वाह दोस्तों, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। चलो हम इनके टायर लगा रहे हैं, तब तक आप वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। वाह दोस्तों, चलो इसके भी हम टायर दूसरी वाले साइड में जल्दी जल्दी हम इसको लगा देते हैं। ये देखो हमारा एक टायर और लग के तैयार हो चुका है। और ये देखो हमारे ये फाइनल वाला टायर भी लग के तैयार हो चुका है। ये देखो हमारा बुलडोजर भी के चारों टायर लग चुके हैं। चलो इसको हम यहाँ पे रख देते हैं। चलो वाह दोस्तों, अभी हम इस मशीन के टायर लगा देते हैं। क्या आपको पता है दोस्तों ये क्या काम आती हैं? चलो दोस्तों जल्दी जल्दी बताओ, क्या आपको पता है कि ये क्या काम आती हैं? चलो आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। चलो दोस्तों, ये हमारे रोड बनाने के लिए काम आती हैं। उसको रोड रोलर बोलते हैं, जो डमर को बिछाने में काम आती हैं रोड पर। चलो वाओ, काफ़ी अच्छी मशीन है। चलो दोस्तों वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। ये देखो हमारा ये भी मशीन तैयार हो चुका है। चलो अभी हम इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अभी हमारे पास एक और मशीन है जो लास्ट फाइनल मशीन है। इसका नाम है, चलो चलो तुम बताओ इसका नाम क्या है। चलो याद करो याद करो। चलो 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 इसका नाम क्या है क्या है? चलो मैं बता देता हूँ इसका नाम क्या है। इसका नाम है जेसीबी। चलो ये हमारा छोटा वाला जेसीबी मशीन है। चलो इसके भी हम टायर लगा देते हैं जल्दी जल्दी। चलो ये देखो हम इसके भी ये दोनों टायर लगा दिए हैं। चलो हम इस साइड में भी ये दोनों टायर लगा देते हैं। चलो दोस्तों आप भी ऐसे घर पे लगा सकते हो जैसे भी मशीन के टायर। चलो वाह दोस्तों, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। चलो इसके भी हम टायर लगा दिए। अभी हम इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। अभी हम इन सबको चेक करके बताएंगे कि कौन सी मशीन अच्छी तरीके से चल रही हैं। चलो पहले हम इस हैमर मशीन को चला के देखते हैं। वाह ये तो अच्छी चल रही है। चलो अब इस बुलडोज़र को, ये भी हमारा अच्छा चल रहा है। चलो ये रोलर कैसे चल रहा है? वाह ये भी हमारा अच्छा चल रहा है। चलो ये तो बहुत अच्छा चल रहा है। ये देखो हमारा जेसीबी मशीन, वाह ये तो बहुत ही बढ़िया चल रहा है, वेरी नाइस। चलो दोस्तों वीडियो को लाइक करो। वाह।